आप सब ठीक ठाक हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज की रेसिपी है जिंगर बर्गर की, जो बहुत मज़ेदार और झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं रेसिपी की तरफ। अच्छा, तो यहाँ मैंने ली है चिकन बोनलेस थाई पीसेस है मेरे पास। आप चाहे ब्रेस्ट पीसेस भी ले सकते हैं। इसमें मैं डालूंगी तकरीबन 2 चम्मच विनेगर, और विनेगर डाल के अच्छी तरह मैं इसको कर दूंगी मिक्स। अब बारी है स्पाइसेस डालने की। इसमें मैंने लिया है आधी चमची पेपरिका, आधी चमची ब्लैक पेपर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और बेचारा नमक मेरा नज़र ही नहीं आ रहा, तो आधी चमची नमक, और 1 चम्मच मैंने लिया है गार्लिक पेस्ट। चलिए सारे मसाले डल गए हैं। अब हम इसको करते हैं मिक्स। जब आप अपनी चिकन को अच्छी तरह मिक्स कर लें तो फिर आपने इसको 2 से 3 घंटे छोड़ देना है। चलें अब हम चलते हैं स्टेप 2 की तरफ। यहाँ पे मैंने लिया है हाफ कप फ्लावर, और फिर इसके अंदर मैं डालूंगी हाफ कप कॉर्नफ्लोर, उसके बाद फिर हम यहाँ पे जाएगा 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और हाफ टी स्पून जो है जाएगी बेकिंग पाउडर, हाफ चमची जाएगी काली मिर्च पाउडर की, और आधी चमची जाएगी नमक की। अच्छा, आपने जितना इसको स्पाइसी रखना है आप उसके मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं लाल मिर्च काली मिर्च। अब हम अच्छी तरह पहले ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल के मिक्स कर लेंगे, और थोड़ी सी मैं ये हॉट सॉस डालूंगी। ये तकरीबन मैंने डाली है 1 चम्मच, और फिर इसमें मैंने डालूंगी 1 कप ठंडा दूध डालना है। हाँ जी, आपने सही सुना, आपने दूध को ठंडा ही डालना है। थोड़ा डाल के हम लोग मिक्स करेंगे ताकि अंदर लम्स ना बने। हाँ जी, तो अब आप लोग देखें कि ये कितना, इसको मैंने ज़्यादा इसको पतला नहीं करना और हमने इसको ज़्यादा थिक नहीं रखना। अब बारी है हमारे स्टेप 3 की, जो हम बनाएंगे सॉस। उसके लिए मैं 5 से 6 चम्मच ली है मायोनीज, 2 चम्मच जाएगी तकरीबन केचप, उसके बाद ये तकरीबन 1 चम्मच जाएगा अंदर मस्टर्ड पेस्ट, एक चम्मच हॉट सॉस, और हाफ टी स्पून जाएगी काली मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी खानी है तो आप और भी अंदर हॉट सॉस या ब्लैक पेपर ऐड कर सकते हैं। तो हम अच्छी तरह मिक्स करते हैं, और ये हमारी सॉस हो गई है रेडी। हमारी सॉस हो गई है रेडी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। हमने लेना है चिकन को, और चिकन को अच्छी तरह डिप करना है हमने जो बैटर तैयार किया था। उसके बाद हम लोग अपनी चिकन को मैदे से कोट करेंगे। मैंने मैदे के अंदर कुछ भी नहीं डाला।
चिकन्स बनेंगे। अब मैंने साइड पे लिया है ठंडा पानी। हम लोग अब अपनी चिकन को जो है ठंडे पानी में डिप करेंगे एक दफ़ा, और फिर हम लोग इस पर मैदे की कोट लगाएंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से ये स्क्रम्स बने हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि हमने फ्राई करना है। हम लोग पहले थोड़ा सा डाल के चेक कर लेते हैं, ना तो हमने लो पे फ्राई करना है, ना हमने ज़्यादा हाई पे फ्राई करना है। ये देखिए, ये ऑयल बिल्कुल परफेक्ट है फ्राई करने के लिए। अब हम अपनी चिकन जो है अंदर डाल देते हैं। अगर हम ज़्यादा लो पे करेंगे तो वो मैदा एक नहीं क्रिस्पी नहीं बनेगा, और अगर हम ज़्यादा हाई पे करेंगे तो अंदर से चिकन कच्ची रह जाएगी और बाहर से कलर आ जाएगा। और इसी तरह हम अपनी बाकी चिकन को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमारी चिकन हो गई है रेडी। अब हम चलते हैं बर्गर बनाने हैं। मैंने लिए हैं बर्गर बन। अब मैं लगाऊंगी अपनी सॉस। आप लोगों की मर्जी है, आप लोगों को कितनी लगानी है। मुझे तो बहुत पसंद है, और मैं तो मतलब सॉसी बर्गर आई जस्ट लव इट, तो मैं ज़्यादा लगाती हूँ हमेशा। उसके बाद आइसबर्ग सैलेड रखूँगी, और जाएगा चिकन का पीस, और चिकन के पीस के ऊपर भी ऑफ कोर्स, जैसे मैं आपको पहले बताया, मैं बहुत सॉस पसंद करती हूँ। और हम रखेंगे चीज़, और ये रहा हमारा बन। हो गया है हमारा बर्गर रेडी। मैं उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी, और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिए कि आपको कैसी लगी। Thank you for watching. Bye bye.